ओके हेलो, गुड इवनिंग टू ऑल. ऑन बिहाफ ऑफ इग्नाइटेड माइंड्स बाय पीएचएफ, आई वेलकम ईच वन ऑफ यू टू दिस वंडरफुल सेशन ऑफ लर्निंग विद गुरुजी, दैट इज गुरुजी के साथ गुरुवार. एंड आई एम डॉक्टर मनीषा सोनी, योर होस्ट फॉर टुडे. व्हाट अ वंडरफुल स्टार्ट इट इज फॉर सितंबर, बिकॉज वी जस्ट हैड टीचर्स डे एंड नाउ वी आर हियर अगेन विद आवर मोस्ट वंडरफुल टीचर. आई थिंक it's always a privilege to introduce our speaker, that is none other than Dr. Liaquat Namwale sir from Nasik. He's a very good friend, a brother, a dear guide, mentor, you know, you call him anything. He's almost always there to help and guide. So to share a few words about Liaquat sir, he has been a passionate homeopath for the last 27 years, and he has a rich experience in practicing homeopathy. Also, he you know, has conducted many seminars all across India, and he's also now globally very well recognized on because of conducting more than 200 webinars. Also, nationalized seminars on specific topics like diabetes, cancer, infertility, pediatrics have been conducted. He is you know, he has a motto of helping general practitioners to practice homeopathy, and he has almost succeeded in helping around 1,000, more than 1,000 doctors to practice homeopathy. So it's such a wonderful way of giving back to society. He is a pioneer of the group Ignited Minds for PHF, where we all learn on a daily basis. He's the author of the book Humanopathy, and till now more than 10,000 copies have been sold, and sir is now working on the second edition. So today is again another day to learn from him. And I'm sure we have such wonderful, you know, new things to learn from sir every time. So please keep yourselves muted, and so that we don't miss out anything. So let's give sir a big round of applause. Welcome, Liaquat. Thank you. Over to Thank you. you so Welcome, sir. Welcome, sir. Thank you, Nisha. It's Manisha, Dr. Manisha is my Nisha. She's our very old friends. She's my sister. And the girl I always used to look up to be like her, okay, except for being a girl, okay. So there are a lot of common things that we both share, even in the life, in the destiny. Anyways, now coming to today's topic, guys. Good evening. I'm sorry for being late. I'm not well. Everybody knows I have been attacked. And anyways, things are fine. And I'm cool. I'm back to work. So all my well-wishers and friends and students, those who are worried about me, they did not worry. I'm back. I'm working again with the same zest and love for life and love for humanity. Topmost. Let's talk business. Let's talk about today's topic, the New Age Polycrest. Okay. So I have a beautiful cases. And since I understood this remedy, I and Dr. Mahesh Chandra were having a discussion long time back, maybe 3 4 years back. That time we discussed about this remedy, and Mahesh gave me a different Mahesh Bhai, sorry, he gave me a different viewpoint about this remedy. Though I used to use this remedy quite very often, he gave me one more picture of this remedy, okay, which is a part of today's lecture. Apart from what lecture I'm going to take. So I had a case, a boy, symbolic case I'm giving you, a boy of around, his age was like 25. He's obviously an IT engineer, obviously working in Pune. Obviously, having a nice package of around, started with a package of around 1.2 lakhs a month. That goes to around 15 lakhs a year. Obviously, was working in Paytm. Obviously, he's a student of COEP. Obviously, he belongs to a family. His father is a doctor. Mother, also educated, not working, belongs to Nasik. He's obviously staying in Pune. Okay, so it's very obvious.
why I'm telling this used and why I'm using this word obviously is a word of today's teenagers and say around 7th 8th standard. So that is 13 jab sabko akal aati till the pubertal age, like nowadays puberty starts from 5th 6th standard, right? So from that age to around 30 years of age, obviously becomes a little fading. But then this age group up to 25, obviously, is a very, very, very common. I'm going to use this obviously word to explain this remedy too. All right. So obviously, this boy has dreams. So how are these guys are nowadays? Hello? ये जो आईटी में काम करने वाले हैं, जो इनको इतना अच्छा पैकेज मिल जाता है, दे आर सपोजेडली वेरी इंटेलिजेंट, दे आर सपोजेडली वेरी वर्कहोलिक, दे आर सपोजेडली वेरी स्टूडियस, दे आर सपोजेडली वेरी कॉन्फिडेंट, दे आर सपोजेडली अ बिट परफॉर्मेंस ओरिएंटेड, अ बिट नर्वस. सो नर्वस बोला तो नेल बाइटिंग इज वेरी कॉमन नाउडेज. Biting is also very common to the parents, like they are very much like they don't bother if the mom, if mom is like awake till one or two for them, even the parents worrying. So obviously these guys are biting to the parents. Obviously these guys are very daring. These guys do not care a shit. Obviously these guys like so-called ethical hacking. Obviously, they like to break. They want to invent things. Obviously, they want to have a startup. Obviously, want to study. So they would, if they go to Pune and cities like that, or if they go to a little posh area like Nariman Point, or say even in Borivali, certain areas, even all the like Pune mein SV Road lelo, aap ya Kalve Road lelo, ya Magarpatta lelo. In Nasik, it is like the College Road. In Aurangabad, it is like the Sendra or the Kodam Mall. In Nagpur, again, the Electronic City. In Bangalore, again, the Electronic City. In Hyderabad, again, IT City. Now, if they are like middle class or upper middle class trying to get a place in the upper middle class, or if they are from the upper class, then the presentation will be little different. So I'm talking about low middle class trying to go to upper middle class, like whose assets are like 4-5 crores. Okay, upper middle class is like 5 crores plus, 5-10 crores plus, like 30% income tax bharne wale. Okay, they are like upper middle class, and then upper class is a little more like industrialists, okay? Those who drive Merc and Audi and MG Hector, okay? So they are like that. So jinki chuttiya Dubai mein hoti hai, ya fir Bangkok mein hoti hai, wo log fir upper class mein jate hai thode se. Ye bankers hote hai jinko bank se concession milta hai chuttiya bitane ka, wo zyada zyada श्रीलंका तक जाते हैं या फिर थोड़ा बहुत अंडमान कश्मीर इज ओके ओके. और थोड़ा लो मिडिल क्लास रहे तो दे वुड लव टू गो टू बालाजी और माउंट अबू और मे बी माथेराम एंड स्टफ. ओके, तो आई एम टॉकिंग अबाउट दिस स्टार्टअप वेयर फाइनेंशियली दे आर साउंड वेल ऑफ, नॉट वेरी साउंड दो बट वेल ऑफ. अब ये बच्चे जब आगे जाते हैं, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस बॉय, ये बॉय का इसका सहारा लेकर मैं आपको ये रेमेडी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. एक स्टार्टअप ऑफ सोसाइटी है, एक मेजर चंक ऑफ सोसाइटी है जो अभी आईटी में है, जो अभी सपने आंखों में लेकर के, विश्वास लेकर के, सो कॉल्ड स्टार्टअप या फिर अच्छा खासा इनकम जिनको मिल रहा है. चूंकि हम लोग डॉक्टर्स बनते तो हम लोग को इमिजिएटली इतना नहीं मिलता है,
अगर आप पीजी हो देन यू परहैप्स गेट यू नो सॉर्ट ऑफ दिस सॉर्ट ऑफ पैकेज, लाख 1.5 लाख 2 लाख 3 लाख का पैकेज आपको मिल जाता है। अगर आप डीएम वगैरह हैं तो फिर, क्योंकि एमडी डीएम बनने तक तो आप काफी सुलझ जाते हो, तो उसके बीच वाली जो प्रोसेस होती है फ्रॉम एमबीबीएस टू दैट डीएम वाला फेज, वो भी फेज इसमें कवर हो जाएगा। या जो ये बच्चे जो आईटी में जा रहे हैं वो भी इसमें कवर हो जाते हैं। ओके, इनको प्रॉब्लम्स कहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं? एक, जब वो जॉब ढूंढने जाते हैं इनको पहले तो कैंपस में ये लोग सिलेक्ट हो जाते हैं माशाल्लाह से, एक जंप करते हैं वहां पर इनको प्रॉब्लम आ जाता है, कभी कभी ये रिस्क ले लेते हैं, छोड़ देते जॉब, दे वांट टू गो टू अनदर जॉब, बट दे डू गेट अ जॉब। इनको प्रॉब्लम्स कहाँ से आती है? एक, इंटरव्यू। दूसरा, इनको प्रॉब्लम आएगी वर्क फ्रॉम होम में। तीसरा, इनको प्रॉब्लम आएगी जब ये कहीं पर आके रुक जाते हैं और ये वो वाला उनका टीम लीडर की पोजीशन तक आ जाते हैं, टीम लीडर की पोजीशन से थोड़ा ऊपर जाना, फिर डर्टी पॉलिटिक्स शुरू हो जाता है, फिर इनके बाजू में किसी और को भी बिठा दिया जाता है। टीम लीडर में ये लीडर नहीं रह जाते, सेकंड लीड बन जाते या फर्स्ट लीड रहते या इनके जैसा इक्विवेलेंट कोई ला के रख दिया जाता है। यह मैनेजरियल सो कॉल्ड पोस्ट है, वहां पर इनको और एक दूसरा बंदा ला के रख दिया जाता है। देयर द प्रॉब्लम स्टार्ट्स। एक दूसरा, रिलेशनशिप के अंदर थोड़ा सा आ जाता है, बट आजकल के बच्चे मूव ऑन करना जान गए हैं माशाल्लाह से, जो कि अच्छी बात है, दे कैन मूव ऑन वेल, विच इज अ गुड थिंग। बट वहां पर भी जब ये मूव ऑन वाली जो प्रोसेस होती है या ब्रेकअप वाली जो प्रोसेस होती है, जो एक उनका ब्रेकअप पॉइंट है या फिर एक क्या कहेंगे उसको, वीक स्पॉट है जहां पर ये थोड़े ब्रेक हो सकती है और इनके इनको इश्यूज आ जाते हैं। ओके, नाउ दिस बॉय कम टू मी विथ कोलाइटिस, अल्सरेटिव कोलाइटिस, माइल्ड अल्सर्स डेवलप होने लगे थे एंड वो कौन सा होता है, वो टेस्ट नेगेटिव था उनका, जिसके अंदर उनको एंटीबायोटिक्स वगैरह नहीं देते या अभी दे भी देते हैं, कौन सा इकोला भी, व्हाट इज दैट, कोई तो इन्फेक्शन होता है बैक्टीरियल जिसके अंदर वो एंटीबायोटिक्स लेकर के मलेरिया के बाद भी ठीक नहीं हो रहे हैं, तब आपके पास में आते हैं विद इन्वेस्टिगेशन एंड विद उनका फिर ईयरली चेकअप भी तो होता है कंपनीज की तरफ से, तो उसके अंदर कुछ तो भी गड़बड़ आ जाती है, HbA1c थोड़ा बढ़ा हुआ आ जाता है, कोलेस्ट्रॉल थोड़ा बढ़ा हुआ आ जाता है, एंड सिंस ये लोग थोड़े से ढूंढते भी है नेट वगैरह पे इस पे, तो ये सब कर लेते हैं, देन दे सी दैट कि मैं स्टैंड स्टिल पे आ गया एंड देन दे वुड कम टू यू। सो दिस इज द पिक्चर। नाउ टेल मी हाउ टू एनालाइज दिस, बिकॉज इट्स अ वेरी ग्रॉस जनरल पिक्चर, ओके, बट इसके अंदर बहुत एक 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 सोसाइटी का एक बहुत बड़ा तबका, ये टीनेजर्स और ये अपकमिंग वाले बच्चे जो है, इनका बहुत बड़ा एक आपको तबका आपको मिलेगा इसमें। तो लेट्स डिस्कस दिस गाइस एंड आई विल टेल यू द रिमेनिंग, यू कैन अनम्यूट एंड यू कैन टॉक टू मी, सो व्हाट डू यू मेक आउट ऑफ दिस टिपिकल पिक्चर, बिकॉज आई हैव मोर देन 100 केसेस दैट विद द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी गॉट क्योर्ड एंड दे आर नाउ ऑन द गुड ट्रैक, जिसको हम लोग पहले नक्सोमिका दिया करते, जो पहले वाले इरा में नक्स में आते थे, अब ये नक्स से थोड़ा सा शिफ्ट हो गए, नक्स से थोड़ा इनको आराम पड़ता है, ये नहीं कि नहीं पड़ता है लेकिन ये ब्लॉक हो जाता है, ये ठीक नहीं हो जाते, तो ऐसा वाला पिक्चर के ये लोग हैं। अभी आप मुझे बताइए कि व्हाट अदर रेमेडीज, मोर देन अदर रेमेडीज, व्हाट इज द अंडरस्टैंडिंग that you have about these patients. Hello, are you with me? Hello. Yes, sir. Yes. Yeah. I have two remedies to discuss. One, I would finish today. Second, maybe in the next lecture. I'm going to take this new age polyclinics, maybe 4 or 5 lectures, inshallah. Don't worry. But speak up, come up with the ideas, what mind, what crisis these people are going through, what sort of children these are, what sort of personalities these are. Let's sir,
they are suffering from performance pressure. All the time they are suffering from performance pressure. All the time they are struggling with their life. And they also try to maintain their position. पोजीशन तक अभी तक नहीं पहुंचते. एनीवेज हाँ ओके. पोजीशन में एक लाइफस्टाइल. हाँ लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल सर्टेन स्टैंडर्ड दे वांट टू मेंटेन और दे हैव टू मेंटेन. दे डोंट वांट टू मेंटेन और दे हैव टू मेंटेन. वो उसमें चले जाते हैं. वो जाने अनजाने में उस लाइफस्टाइल को खींच जाते हैं. जाने अनजाने भी वहां पर आ जाते हैं. और क्या होता है? व्हाट बस एल्स? मेरी तरफ से इतना ही सर. नहीं, आई एम आस्किंग अदर्स. एम्बिशन. ओके, लेट अस अनम्यूट एंड स्पीक. Anuradha and all others, I am requesting. Yeah, competitive era, very good. And good, good, good. What else? What else, guys? All right. Competitive, ambitious, performance pressure. तो इंसान क्या करेगा? क्या करेंगे बच्चे? किधर जाएंगे फिर? क्या करेंगे? स्ट्रगल कॉफी करेंगे. पिएंगे, कॉफी पिएंगे, स्मोकिंग करेंगे, सैटरडे संडे को पार्टी करेंगे. बरोबर, सैटरडे संडे पार्टी टाइम रहता है उनका. सैटरडे संडे को क्रेडिट कार्ड में पैसे उड़ाएंगे. बराबर, पिज्जा खाएंगे, है ना? एक एक विशिष्ट लाइफस्टाइल में जा रहे तो पिज्जा बर्गर खाएंगे. वड़ा पाव वाले हमारी जनरेशन है. ये पिज्जा बर्गर वाली जनरेशन है ना. लेफ्ट आउट, जेलेसी, संतोष, वेरी नाइस. व्हाट एल्स? सो दिस सो कॉल्ड, थोड़ा सा मैं 5 मिनट आप लोग से डिस्कस करना चाहूंगा, फिर मैं रेमेडी समझाता. तो आई वुड बी वेरी हैप्पी इफ यू स्पीक अप. आई लाइक वर्बल इंटरेक्शन. Because I'm speaking from the mobile, so I don't understand like who's writing what. So better you unmute and talk. You can, everybody can unmute and speak. Yeah, so they are out of their nest, like the comfort zone, like the values, they compromise, start compromising things for good. Life. Like to be in the race, to be in the race. What should the they fair compromise? competition, the fair competition, the idea of fair competition, the sportiveness, they set a different values for themselves rather than obeying what is being laid on them and what is being true to them, like move away from their conscious, as we say. Success at any cost. Yes, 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 yes. Okay. But then ye देखो, मैंने क्या बताया कि फादर डॉक्टर, फादर इंटेलेक्चुअल, माँ इज लाइक एजुकेटेड बट मे बी स्टेइंग एट होम और मे बी अ टीचर. सो दे कम विद वैल्यूज, नॉट दैट दे आर लाइक. बट उनको जॉब मिल जाती है, आप समझिए, जॉब मिल गई है ना, क्योंकि उनको मिल जाती है, फटक से जॉब मिल जाती है. और माशाल्लाह से काफी, मतलब 10-12 लाख रुपए साल के काफी हो जाता है. फिर वो पुणे में फ्लैट ले लेंगे, 70-80 लाख रुपए का, 1-1.5 करोड़ का, 1.25 करोड़ का, और ईएमआई भरेंगे, शादी भी कर लेंगे 2-3 साल में या नहीं भी करेंगे, है ना? तो मैं ये थोड़ा प्री शादी वाला एरा बता रहा हूँ. फिर शादी भी करने के बाद में कैसा उनका प्रेजेंटेशन रहेगा उसमें हम. discontented or dissatisfied. So, like वो फ्रीडम से लिबर्टिनिज्म में जाना पसंद करते हैं सर, लाइक नो एक उन इनको बाउंड्रीज. फ्रीडम होती है ना. देखो देखो, अगर मम्मी फादर डॉक्टर एजुकेटेड है तो फ्रीडम तो मिलती है, इरिस्पेक्टिव ऑफ वेदर यू आर इन बॉर्न इन विच एवर रिलीजन, फ्रीडम तो मिल जाती है उनको उतनी. और ये ज्यादातर स्टूडियस वगैरह होते हैं,
ना, गो गेटर, लाइफ कम्स देन सर चॉकलेट सर घर सर एक वालों को पढ़े कंफ्यूजन नहीं इशू मैंने भी आ जाता है ना इनमें क्या बेटा क्या सर, बोला एक आपने। इगोटिज्म वाला इशू भी आ जाता है इनमें कि जितना एक सोशल स्टेटस उनका तैयार हो जाता है और कोई कॉम्पिटिटिव आ जाता है या फिर आगे नहीं बढ़ते हैं तब वो ये लोग ज्यादातर आपके अपने घर वालों में शादियों में इतने उतने ज्यादा मिक्स भी नहीं होते, ये लोग नहीं होते मिक्स क्योंकि दे आर इनटू देयर वर्क एंड लाइफ, दे फाइंड द रेगुलर मैरिजेस टू बी वेरी बोरिंग, दे वुड रेयरली कम, इवन इफ दे कम दे वुड बी कमिंग विद देयर फ्रेंड्स। ओके सो लाइक उनका अपना अपना ये रहेगा, इन्फ्लुएंसर का ग्रुप आएगा साथ में समझ रहे हो ना, तो वो सोशल स्टेटस का तो ओके ऑलराइट तो फिर इश्यूज विद द ऑनर डिग्निटी दे ट्राई टू बी डिस्टिंग्विश्ड डिस्टिंग्विश वगैरह बहुत दूर रह जाता है बेटा, उसको टाइम लगता है। डिस्टिंग्विश वाले कौन होते हैं बताए क्या, जैसे डॉक्टर है ना, प्रोफेसर है, पीएचडी वाले हैं। डिस्टिंग्विश मतलब जो चार लोगों में उठ के दिखने वाले, ये कॉमन है ना आईटी, इसीलिए मैं ऑब्वियस वर्ड यूज किया, आप समझो तो ऑब्वियस मतलब विच इज ऑब्वियस, हेलो आप समझ रहे हो, नॉट लाइक होम पैक, सर, नॉट लाइक सर्वाइवल इशू, सर्वाइवल पीएचडी वाला, नॉट लाइक ए इशू पीएचडी। सर्वाइवल का कहाँ आ रहा है, बाप पैसे वाला है, माँ भी घर पे है, सर्वाइवल का इशू नहीं आता ना बेटा यहाँ पर, आप समझ रहे हो, जॉब भी लग गई है लाख 1.5 लाख रुपए की, समझ रहे हो ना, फ्रस्ट्रेशन आएगा। बाद में आएगा, फ्रस्ट्रेशन तक तो नहीं गए तक। मटेरियलिस्टिक अटैचमेंट्स ओके बहुत ज्यादा एजम्पशन हो रहा है, ये बच्चे को समझने की कोशिश करते हैं ओके है ना, बहुत ज्यादा एजम्पशन हो मटेरियलिस्टिक, तो मटेरियलिस्टिक का तो उनको कुछ हो ही नहीं ना, आप देखो ना कि घर पे आईटी का काम करने के लिए लैपटॉप उनको 10th में मिल जाता है, सो दे आर लाइक वेल वर्स विद दिस थिंग्स है ना, आर यू गेटिंग मी, तो उनको ये मटेरियलिस्टिक वगैरह ये कहाँ पर आएगा, मटेरियलिस्टिक किसको आएगा, जिसको जहां पर मटेरियलिस्टिक रहना एक्सपेक्टेड नहीं है, हेलो कब आता यस है सर, रुपये, अनअफोर्डेबल सर, मटेरियलिस्टिक कहाँ पर आएगा, जैसे कोई एक बहू आई है जो सास को लाइक ठीक है पैसे के हिसाब से देख रही है, या हस्बैंड है, मेरे एक दो है कोई पेशेंट्स है कुछ दोस्त लोग, वो बोलते हैं यार मेरी वाइफ 1.5 लाख रुपए महीने की बॉस, मतलब शी इज लाइक अर्निंग, शी इज लाइक यू नो इन सम गवर्नमेंट जॉब, आर यू गेटिंग मी, देन इट इज लाइक मटेरियलिस्टिक उनका हो जाता है, जैसे वो कोई ऑफिसर बना है नया नया है ना, तो फिर वो पैसा जमा करेगा, सोना जमा करेगा, आर यू गेटिंग मी, जमीने लेना चालू कर देगा, मटेरियल चीजों के अंदर लेगा, वो रैडो की घड़ी लेगा, फिर वो भारी कार लेगा, घर में इंसान को हर इंसान को फिर वो पैसे की दृष्टि से ही देखेगा, जैसे बिल्डर्स है, बिल्डर्स के बच्चे मटेरियलिस्टिक रहते, वो हर किसी के पास देखते टाइम को पैसे का, उनके दोस्त भी वैसे रहेंगे जो उनको आगे जाके उनके कस्टमर्स बनेंगे, आर यू गेटिंग मी, या फिर एक लड़की है मान लो कि जो घर में तीसरा चौथा नंबर है और उसको ज्यादा अधिकार नहीं मिले हैं, और फिर वो शादी कर लेती है किसी शहर में किसी गवर्नमेंट जॉब वाले से, और फिर उसकी वो लड़की के देवर या उसके जेठ ये लोग ज्यादा कुछ कमाते नहीं रहते, फिर इसका ये लड़की का उनके पास देखने का दृष्टिकोण अलग हो जाता है, आर यू गेटिंग मी, वो मटेरियलिस्टिक हो जाते हैं जहां पर नहीं होना एक्सपेक्टेड होता है, उसके लिए मटेरियलिस्टिक बनना एक नीड हो जाती है, आपका कॉन्ट्रीब्यूशन उतना नहीं है फैमिली में, या फिर एक 50 साल की लेडी है, 45-50 साल की मेनोपॉजल लेडी है, या 60-70 साल की है, 70 साल की है, 60 साल की है, माँ है ना, पिताजी उसके उसके हस्बैंड गुजर गए या हस्बैंड है भी, परंतु ये लड़की लेडी
बड़े घर से आई हुई होती है, तो ये फिर किसी से शेयर नहीं करना चाहती है हस्बैंड की जो भी सो कॉल्ड छोटी मोटी दौलत है वो, तो वो फिर ननंद वो अपने नंदों को और उनको फिर इतना ये नहीं करती है ना, इतना भाव नहीं देती है ना, तो वो मटेरियलिज्म उस तरफ चला जाता है। जबकि अभी आप मेनोपॉज हो गए हैं, मेनोपॉजल हो गए हैं, आपको पेंशन मिलने वाली माशाल्लाह से, आपका घरदार सब भी हो गया, तो 20-25-50 हज़ार के अंदर तो आपकी जिंदगी आराम से कटने वाली है हर माह। पर वो लेडी से जहां पर एक्सपेक्टेड होता है कि वो थोड़ा सा दान पुण्य करे या बाकी लोगों को लेकर चले, उसके हस्बैंड के छोटे भाइयों को, उनकी बहनों के बच्चों को पढ़ने के लिए हेल्प करे, वहां पर वो नहीं करती है। जहां पर एक्सपेक्टेड है तो वहां नहीं करती है। अमूमन हम लोग 45-50 के बाद में हम लोग थोड़ा सा वानप्रस्थ आश्रम की तरफ जाते हैं ना, अपना जो कल्चर है, अपना जो आशिया का, भारतवर्ष का, जो भारतवर्ष का मतलब पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, ये जो अपना भारतवर्ष है, इसका जो अपना कल्चर है कि संसार आश्रम है ना, वानप्रस्थ आश्रम की तरफ जाने का वक्त आता है, तब भी ये चीजों में अटके रहते हैं, मेरे कान का झुमका, नाक का, ये वो सब चीजों में अटक जाते हैं, तो वो फिर मटेरियलिस्टिक हो जाता है। जहां पर कि आपने ये सब अभी देने की शुरुआत करनी है, एंड देन यू आर डूइंग, देन यू आर नॉट गिविंग इट, देन इट विल बी लाइक मटेरियलिस्टिक। आर यू गेटिंग मी? यस सर, यहाँ पर तो यहाँ पर मटेरियलिस्टिक है, मटेरियलिस्टिक भी है, बट लेकिन ज्यादातर मैं जो बता रहा हूँ ना, वो आप बता रहे हो बिल्कुल सही है कि ये भी इनका दृष्टिकोण, चूंकि ये 12th के बाद घर से निकल गए, हॉस्टल में चले गए, तो माँ बाप से इनका कुछ अटैचमेंट रहा नहीं, या हॉस्टल में नहीं भी रहे, घर पे भी रहे हैं, तो ये खाली पढ़ने के लिए आ गए घर में, अपना बुक्स ले लिए, अपने रूम में चले गए, है ना, तो इनके लिए तो फिर वही वो पैसा और सक्सेस ही मैटर करता है, क्योंकि यहाँ से भी प्रेशर होता है माँ की तरफ से, चूंकि माँ ने जॉब नहीं किया है, या किया भी है तो माँ को फिर पैसे की वैल्यू होती है, वर्किंग मदर नोज द वैल्यू ऑफ द मनी, राइट, इफ बोथ द पेरेंट्स आर वर्किंग, दे नो द वैल्यू ऑफ मनी, दे नो द वैल्यू ऑफ वर्किंग, दे नो द वैल्यू ऑफ मनी, बिकॉज दे हैव बीन अर्निंग मनी ओनली इन देयर लाइफ मोर, सो दे आर ऑब्वियसली गोइंग टू गिव दोज गिव दैट कल्चर इन द फैमिली कि भाई पैसा मैटर करता है ना, घर में बच्चा थोड़ा सा नैनी के पास रख दो, या फिर दादी संभाल लेगी, या फिर काम वाली संभाल लेगी, है ना, तो ऑब्वियसली उनके अंदर मटेरियलिज्म आएगा ही आएगा। ओके, और कुछ? और तो ये ऐसे बच्चों का बिहेवियर कैसा होता है माँ के साथ में, बाप के साथ में? आर दे वेरी जेंटल विद द पेरेंट्स और आर दे नॉट? हेलो, वेरी प्रैक्टिकल और यस प्रैक्टिकल एंड स्नैपिश, क्योंकि लाडले होते हैं ना, सॉर्ट ऑफ लाड भी होता है ना, कि माँ बोलती चल ठीक है ये उम्र में होता है, समझदार पेरेंट्स क्या होते हैं कि ये उम्र में बच्चे ऐसे होते, चलो कोई नहीं, क्यों, क्योंकि अगर चाहे उनकी जिद को अगर हमने माने नहीं, या उनके नेचर से हम लोग झगड़ने में बैठे, तो ये बच्चे झगड़ने में उतर आते, ये बच्चे एरोगेंटली बात कर देते, तो समझदार माँ बाप हमारे आपके जैसे क्या करते कि चल कोई नहीं मिला, चल कोई नहीं मिला, राइट, तो हम लोग समझ के लेते हैं थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो सीख जाएगा, इस तरीके से हम लोग उनकी छोटी छोटी कुछ गलतियों को हम लोग नजरअंदाज करके चल जाते, चल कोई नहीं, क्योंकि किसी को झगड़ा नहीं चाहिए होता, एक बंदा अगर सवेरे 10 से 8 बजे तक काम करके घर पे आ रहा है, तो ही डजंट वॉन्ट कट कट, इवन द लेडी थक के आती रहती है, उसके बाद में उसको घर में खाना वाना बनाना होता है, तो वो भी चल भाई पेशेंटली उसको हैंडल कर लेती, चल कोई गल नहीं यार, ओके, समझदारी से माँ भी बोलती कि चल कोई नहीं ये उम्र में होता है, फिर वो पढ़ते भी ना किताबें कि टीनेज में बच्चे कैसे बिहेव करते हैं, तो इसलिए फिर वो बोलती चल कोई नहीं, क्योंकि साइकेट्रिस्ट के पास जाने का हमारा कल्चर है नहीं, काउंसलिंग का तो बिल्कुल नहीं है हमारे पास कल्चर, तो हम लोग खाली फिर एक दूसरे में किटी पार्टी में उनका डिस्कशन होता है एक दूसरे के साथ, क्या बच्चे आजकल क्या बताए, सुमन क्या बताए, जो भी नाम है मनीषा या जो भी है मानसी, हाँ ना क्या बताए, जो भी है क्या बताए, तरसुम क्या बताए, खिलाफ खिलाफ बच्चे तो ऐसे हो गए बात नहीं मानते, मेरा तो बस नकचड़ा है नवाबों की तरह है ना, खानदान पे गया है ये है वो है, तो हम लोग उनकी चीजों को हम लोग नजरअंदाज करते,
इनफैक्ट उन चीजों को हम लोग बाद में सोसाइटी के अंदर नॉर्मल, जैसे आजकल करप्शन को हम लोग नॉर्मल मानने लग गए हैं, ऐसे इन चीजों को हम लोग नॉर्मल बोल के स्टैम्प कर देते हैं। तो इसलिए फिर बच्चे इस तरीके से बन जाते हैं, स्नोबिश, स्नैपिश, जो भी आप उनको बना लें वो बन जाते हैं, राइट। हेलो, रात रात भर पढ़ाई करते हैं ये बच्चे, रात रात भर काम करते हैं, क्योंकि अगर इनका जॉब मान लो यूके का है, यूएसए का है, तो इनको रात में जगना है और इनको परफॉर्म करना है, इनको वेबसाइट डिजाइन करनी है, इनको जो भी है मूवीज को डिजाइन करना है, इनको गेम्स डिजाइन करना है, इनको सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, इनको मशीन्स डिजाइन करने हैं, इनको मशीन्स के अंदर के नुआंसेस को डिजाइन करना है, इनको मोबाइल के अंदर के छोटे मोटे सॉफ्टवेयर के प्रॉब्लम या एप्स डिजाइन करना है, आप समझ रहे हो। तो मोर इनटू दिस सो कॉल्ड क्रिएटिव फील्ड, लैक ऑफ फिजिकल तो एक्टिविटी एंड मोर मोर मेंटल, लैक ऑफ मोर फिजिकल मेंटल इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी, क्रिएटिव एक्टिविटी। मेंटल फिजिकल में हम लोग सिर्फ डिवाइड नहीं कर सकते काम में, उससे आगे भी अगर हम मेंटल में जाते हैं तो क्रिएटिव हो जाते हैं, इंटेलेक्चुअल हो जाते हैं, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड हो जाते हैं, है ना। ये सारी चीजें हमारे को, हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहीं ये अर्जेंटम तो नहीं, क्योंकि नेल वाइटिंग करने लग जाता है, नर्वस बन जाता है, काम में कॉम्पिटिशन में कम्पीट करना है, नहीं तो फिर घर पे बैठना पड़ेगा, जॉब से निकालेंगे या फिर पीआर खराब हो जाएगा, या फिर नहीं उनको नए नेगेटिव पॉइंट्स मिलने लग जाते हैं, तो उस पर से फिर उनका प्रमोशन रुक जाता है, उसके ऊपर से उनको फिर दे के नॉट जंप टू अदर, सो दे हैव टू परफॉर्म। तो इसलिए हम लोग कई बार अर्जेंटम की तरफ जाते हैं, जो पहले हम लोग अर्जेंटम मेटालिकम दिया करते थे ऐसे केसेस में, और वो ठीक भी होते थे, अभी उसके अंदर थोड़ा मॉडिफिकेशन हो गया है। तो ये बच्चे फिर ये थोड़े से चूंकि माँ बाप के लाडले होते हैं, तो थोड़े से नाजुक भी रह जाते हैं, तो इनका अंदाज भी जो रहता है वो थोड़ा सा नाजुक की तरफ भी रहता है। तो दिस चिल्ड्रन आर नर्वस, दे वर्कहोलिक, दे फील दैट दे कैन, दे हैव टू यू नो लाइक दे हैव टू जंप थिंग्स, दिस चिल्ड्रन आर सॉर्ट ऑफ अनप्रेडिक्टेबल ऑल्सो, कि कब गुस्सा कर दे तो सब वाले फिर सब बोलते हैं कि भैया ढंग से रहो उसके साथ में। ये लोग कॉन्फिडेंट भी रहते हैं, वेरी कॉन्फिडेंट, तो ये कुछ भी डेयरिंग कर लेते हैं, राइट, ये कुछ भी कर सकते हैं, हाँ आई कैन डू दिस, आई कैन डू दैट, इनको डर भी लगता नहीं किसी चीजों का। हेलो, आर यू गेटिंग मी। पर जब ये आके परफेक्शनिस्ट भी होते हैं, इसलिए काम बार बार भी चेक करते हैं, क्योंकि इनको आगे जाना है। अभी आप प्लीज कोई भी कुछ टाइप मत कीजिए, जितने भी प्लीज ओके, कुछ भी मैसेज मत कीजिए, मेरा फ्लो मत तोड़िए। फिर इनको परफेक्शन भी करना होता है, चूंकि गलती नहीं चलती, क्योंकि गलती जाने से क्लाइंट चला जाएगा, इनको क्लाइंट्स भी लाने होते हैं, क्लाइंट इनको आंसर भी करना होता है टीम लीडर को, या ये टीम लीडर रहे तो फिर इनके ऊपर सारी जिम्मेदारी होती है, क्योंकि इनके क्लाइंट भी बड़े बड़े होते हैं, हालांकि ये किसी और के लिए काम कर रहे होते हैं, इनके ऊपर की जो एजेंसी है, जैसे मान लो आप इंफोसिस वगैरह है, ये है, तो ये कभी सब ये लोग नीचे के इससे काम करा के लेते हैं, है ना, बाय द टाइम ऊपर जाता है तो वो परफेक्ट ही बन के मॉडल जाता है ना। तो परंतु इनको जितना इनका काम सही चलेगा उतना इनको प्लस पॉइंट्स मिलेंगे, उतना इनको फिर वो पर्क्स मिलेंगे, उतना इनके प्रमोशन होगा, उतना ये आगे बढ़ेंगे, उतना इनका ईएमआई का भी फिर इनका हो जाता है, इनको क्रेडिट कार्ड का ईएमआई, कार का ईएमआई तो हो ही जाता है, भले ये आजकल के मैं देखा हूँ बच्चे ये सो कॉल्ड, ये तो कार पहले लेंगे, ये फ्लैट बाद में लेंगे, क्योंकि फ्लैट के अंदर तो घर वाले 20-25-50 लाख दे देते, ये ऊपर से 20-25-50 लाख डाल देते और फिर बाद में ये उसका ईएमआई भरते, तो 1-2 लाख रुपए का, 50,000 रुपया वगैरह ई एम आई होता है, तो उनको साउंड बैकग्राउंड भी होता है, या फिर ये खुद भी उसमें जाते हैं बाद में, है ना। तो फिर इनका क्या हो जाता है ना, कि चूंकि इनको पैसा लगने वाला होता है, इनके जीवन में पैसा एक अविभाज्य, एक जो जो मस्ट है, पैसा चाहिए ही चाहिए इनको, क्योंकि उतना ई एम आई उनको भरना ही है, इसलिए दिस पीपल के नॉट अफोर्ड टू बी चैरिटेबल, तो इसलिए ये मटेरियलिस्टिक बन जाते हैं, मटेरियलिस्टिक इनके तरफ देखने का दृष्टिकोण बन जाता है, क्योंकि इसके आसपास भी सारे इनके फ्रेंड जो होते हैं ना वो ज्यादातर मटेरियलिस्टिक ही रहते हैं, इनके बॉस वगैरह भी इनको जो है ना दोस्त वोस्त का कुछ नहीं होता, एचआर वाले तो फ्रेंडशिप का नाटक करते हैं, दोस्ती का नाटक करते हैं, एचआर वाले जो होते हैं ना एकदम आपको इतने प्यार से बुलाएंगे, ओए लियाकत यार की हाल है, वो मेरे भाई यार, तो यार ये काम कर बेटे,
इतना टेस्ट मत, स्ट्रेस मत लिया कर, चल तो एक सप्ताह मार ले यार, पर ये काम मेरा कर ले भाई। अपने लगेगा यार, वो गाली वाली भी देगा आपके साथ में, एकदम दोस्त की तरह भी रहेगा, आपकी वाइफ को फोन करेगा और एकदम दोस्ती से भी रहेगा, और फिर उसको बोलेगा भी कि बेटा इसको काम करने दे, बहुत ब्राइट है, इसका बहुत फ्यूचर है, इसकी लाइफ बना देना। मैंने तो एचआर वाले इतने अफेक्शनेटली रहते हैं, लेकिन काम काम नहीं किया भाई, आई कैन नॉट हेल्प। ईमेल आ जाता है, आई डोंट हैव टू कम। आप गए हैं, आप कॉफी शॉप में गए या आप स्मोकिंग जोन में गए हुए आपकी कंपनी के, और वहां पर आपको मेल आ जाता है कि पैक योर थिंग्स एंड मूव। तो इसलिए फिर ये नाटक चलते रहता है इसके अंदर, एचआर का, एचआर वालों का, है ना। इसलिए ये मटेरियलिस्टिक का दृष्टिकोण ऐसा बनता है, कैलकुलेटिव कैलकुलेटिव हो जाते हैं। नहीं कैलकुलेटिव। अभी इस तरीके से ये बनते चलता है, आगे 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 आ जाते हैं। और विन का ब्रेकअप पॉइंट में बताया कि जैसे कि कोई इनकी इसमें इंट्रूड कर रहा है, फिर ये इधर उधर से चुरा के ये वो करके फिर काम आगे बढ़ाने की कोशिश भी करते हैं, क्योंकि इनकी जो स्पेस है उसमें कोई इन्वेड कर रहा है ना। फिर ये उस तरीके से जाने भी, ये डरते भी नहीं क्योंकि इनको करना ही है, फिर इनका कॉन्फिडेंस ब्रेक हो जाता है, फिर ये नर्वस बन जाते हैं, फिर ये नशे की इसमें चले जाते हैं, फिर ये घर पे आके चिड़चिड़ करने लग जाते हैं, है ना। क्योंकि रात को लेट तो आपको नींद नहीं मिली, तो ऑब्वियसली आप चिड़चिड़ करोगे, क्योंकि इनको काम में परफेक्शन चाहिए होता है। फिर ये घर पे आके देखेंगे कि सामान इधर पड़ा हुआ है, मेरा लैपटॉप ये पड़ा हुआ है, ये है वो है, तो फिर वो आदमी रात में आके वो बोलते हैं, मम्मी मैं 12 बजे आता हूँ, मेरे को 12 बजे गर्म खिचड़ी चाहिए होती है, मेरे को एक कॉफी चाहिए होती है, आप क्यों नहीं दे रहे हो, समझ में नहीं आता आपको। फिर माँ बोलती है चिट चिट कर रहा है, या ये वाइफ से भी इस तरीके से बिहेव करेंगे, या हस्बैंड भी वाइफ से करेगा, वाइफ भी हस्बैंड से इस तरीके से बिहेव करने लग जाती है। तो नॉट नेसेसरली दिस इज गाय और गर्ल और मेल और फीमेल जेंडर, नो, इट इज लाइक एनीबडी हु इज इनटू दिस, हु विल बिकम स्नैपिश, हु विल बिकम चिड़चिड़ा, हु विल बिकम एंग्री, एब्सोल्युटली एंग्री। ओके, अगर हम देखें इसके अंदर एंगर इतना है, एंगर सवेरे उठते ही चिड़चिड़ शुरू कर देगा कि यार, घर वाले बोलेंगे यार ये क्या है, मॉर्निंग ऑन वेकिंग एंगर कॉन्ट्रडिक्शन, एंगर डिसऑर्डर अबाउट, एंगर इजिली, एंगर वायलेंट, एंगर ऑन वेकिंग, और एंगर हिमसेल्फ भी इतने आएगा कि शिट यार, मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ यार, मेरे को करना था ये, खुद से गुस्सा करेगा, गलती हो जाएगी। ओके, पर ये बेसिकली अफेक्शनेट रहते हैं। फिर ये यार चल यार हमें थोड़ा सा आराम कर, फिर ये गाने वाने सुनेंगे, यूट्यूब देखेंगे, 15 15 मिनट के शॉर्ट्स से, 15 सेकंड के शॉर्ट्स के अंदर ये फिर अपना अपना मन लगाएंगे, समझ रहे हो ना। आदमी कहीं ना कहीं वह ढूंढता है कि यार चल यार हो गया काम, अब थोड़ा सा मस्त कर लेते। तो ये सैटरडे संडे मौज करने वाले और बाकी 5 दिन प्रेशर में काम करने वाले, एकदम इनको झक मार के ऐसा काम करना है, स्ट्रीम में काम करना है, परफेक्शन में काम करना है, ऑर्डर में काम करना है, और काम भी ऐसा होता है जहां पर इंटेलेक्ट भी और आर्ट की भी जरूरत पड़ती है। ओके, तो दिस होल प्रोसेस, दिस होल थिंग इज लीड्स अस टू वन रेमेडी। कैन एनीबॉडी टेल द रेमेडी नाउ सिंस आई टोल्ड यू द रूब्रिक्स? आर्सेनिक एल्बम सर, हेरोइन हेरोइन है क्या? यस, दिस इज हीरोइन, वेरी गुड। सो दिस इज हीरोइन। ओके, क्योंकि ये खुद को भी क्रिटिसाइज करते चलते, ये हर काम, अगर आप सारे रूप देख लेंगे, ऑर्डर वाला देख लेंगे, चेकिंग थिंग्स देख लोगे, सेंसोरियस विद वन सेल्फ देख लोगे, सारी जितने भी आप देखोगे, ऑल आर लिंक्ड टू वन रेमेडी एंड दैट इज हीरोइन। ओके, तो ये वो वाले बच्चे होते हैं लेट नाइट काम करते हैं, या रात में पब वब में जाके आते हैं, फिर आने के बाद में हाउस हेल्प बोलो या माँ बोलो या बीवी बोलो या हस्बैंड बोलो, उस पर आके चिट-चिट करने वाले होते हैं। फिर इनको इनका फिर वो मंडे ब्लूज में होते हैं, मंडे ब्लूज में ही लेट उठते हैं, फिर या उनको जल्दी उठना होता है, फिर उठ के चिट-चिट भी करना शुरू कर देते हैं, तो मंडे इनका चिट-चिट भी शुरू हो जाता है, या जब काम का प्रेशर होता है तब ये चिट-चिट करना शुरू हो जाते हैं। अदरवाइज अफेक्शनेट होते, कॉन्फिडेंट होते, कॉन्फिडेंट अल्टरनेटिंग विथ लैक ऑफ कॉन्फिडेंस में चले जाते हैं, है ना, एंगर अल्टरनेटिंग विद ट्रैंक्विलिटी में चले जाते हैं। ओके, तो ये वो वाले बच्चे होते हैं, दिस आर दिस द रेमेडीज हीरोइनम, पॉसिबली यूज वन एम पोटेंसी। ओके, बिकॉज आई हैव यूज्ड हीरोइनम इन 30 पोटेंसी और 1M 10M पोटेंसी, और इज अ ब्यूटिफुल रूब्रिक विच वी आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ एपिमिनेट, क्योंकि आजकल के बच्चे आपको बहुत से
ऐसे मिलेंगे, वो गुड़गुड़ वाले मिलेंगे ज्यादातर, है ना। तो ये दिखने में एफिमिनेट लगेंगे, लेकिन ये बहुत परफॉर्मेंस ओरिएंटेड होते हैं। इनका एफिमिनेट रहना होता है, क्योंकि फिर ये डेलिकेसी वाले रहते हैं। ये बन जाते हैं धीरे धीरे, इतना इनका लाड़ प्यार हुआ जाता है, या इतने डेलिकेट हो जाते हैं कि ये थोड़ा सा एफिमिनेट हो जाते हैं, जिसको अपन सो कॉल्ड कभी कभी हम लोग क्या कहते हैं, फेमिनिस्ट भी कहते हैं इन लोगों को हम लोग, है ना। तो ये प्रिंसिपली दे वुड बी वेरी फेमिनिस्ट ऑल्सो मेनी टाइम्स। ओके, तो ये टिपिकल न्यू एज के, ये सो कॉल्ड जो अभी हम लोग उसको कहते हैं न्यू समथिंग है, इज अ वर्ड दैट वी यूज नाउ डेज। हम लोग के जो लिटरेचर वाले जो हम लोग देशभक्त को क्या वर्ड है, न्यू पेट्रियोट्स, न्यू पेट्रियट्स पेट्रियट्स, न्यू पेट्रियट्स इज द वर्ड दैट वी यूज नाउ डेज, या न्यू इंटेलेक्चुअल्स, ये वो वाले लोग कहते हैं। सो दिस रेमेडीज यू नो। एनी क्वेश्चन? आई वुड मैं यूट्यूब पे जब डालूंगा ये, तो इंशाल्लाह उसके अंदर मैं इसका पावर पॉइंट भी डालूंगा, क्योंकि अभी मेरे पास में वक्त नहीं पावर पॉइंट एक्सप्लेन करने के लिए, लेकिन उसमें मैं एक्सप्लेन करूंगा, एक 10 मिनट का क्लिप वो भी डालूंगा। तो ये बाद में गिल्ट में भी चल जाते हैं, जब गलती कर देते हैं फिर गलती का इनको एहसास होता है, फिर वो रिविजन राउंड, वो फिर डाउटफुल स्केप्टिकल वगैरह, उसमें कॉन्फिडेंस मॉन्टअप में चले जाएंगे, डलनेस में चले जाएंगे, है ना। ये बेसिकली एफिशिएंट ऑर्गेनाइज्ड लोग होते हैं, बेसिकली कॉन्फिडेंट करेजियस इंटेलेक्चुअल डेलिकेट वर्कहोलिक आर्ट ओरिएंटेड एक्टिविटी डिजायर्स आर्ट वाले होते हैं, लेकिन बाद में जब कॉन्फिडेंस ब्रेक हो जाता है तो फिर नर्वस बाइटिंग नेल्स, कॉन्फिडेंस वांट ऑफ कॉन्फिडेंस, और फिर ड्रग एडिक्शन, डाउटफुल, है ना, हर चीज की तरफ फिर बहुत डाउटफुल स्केप्टिकल बनते जाते हैं, है ना, उधर जाएंगे। ठीक है, ये प्रोसेस इनका कॉन्फिडेंस से लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ वाला है, आर्ट एबिलिटी से अफेक्शनेट से लेकर रूड वाला है। ठीक है, एनी क्वेश्चंस? डिसेंट्री कंपाउंड के साथ इसको डेरी कर सकते हम्म, हैं, डिसेंट्री कंपाउंड के साथ में डिफरेंशियल डायग्नोसिस। नहीं बहुत अलग है, मैं बताऊंगा उन्हें मिली के बारे। और कोई? और कोई? और ये लोग फिर हेलो बाद में सॉरी, थोड़ा सा बाद में फिर ये प्रेइंग वगैरह में चले जाते हैं थोड़ा सा, क्योंकि प्रेइंग का सर सारा तो ऑब्वियसली आप लोग हैं। हाँ बोलिए। सर हिरोनम का थोड़ा सा इम्पेशंस अबाउट चिल्ड्रन बताएंगे सर थोड़ा? नहीं, लेट्स टॉक अबाउट हीरोइन टुडे। उसमें है ना सर ये ड्रग हिरोनम, चीज़? हिरोनम है ना इस रूब्रिक में, क्या क्या, कौन सा रूबी बता, माफ करना। इम्पेशंस अबाउट हिज चिल्ड्रन। ऑब्वियसली ना, दे विल बी ना, दैट्स व्हाट आई एम हाँ तो मतलब सेइंग। मुझे थोड़ा उसका वो शेड वहां पे क्या मतलब किस तरह से वो वही जानना। बता रहा हूँ ना कि अ मैन वर्किंग ओके, व्हाट ही विल से कि आई हैव वर्क सो मच, सो व्हाई कैन यू हाँ अंडरस्टैंड दिस, ओके हाँ व्हाई कैन यू अंडरस्टैंड दिस, हाउ मच टाइम यू आर टेकिंग, हाउ मच डल यू आर, हाँ हाँ आई गेटिंग मी। हाँ, यस सर ओके ओके हाँ इनफैक्ट अबाउट द मदर, नाउ मदर इज सपोजिंग दैट मदर बिकम्स डिपेंडेंट, हाँ सो अबाउट हर इवन दे आर लाइक दैट, व्हेन व्हेन ओके दे हैव पेरेंट्स हु आर ग्रोन अप, द पेरेंट्स हु आर लाइक इन 60s, ओके, दे डोंट लाइक बिकॉज दे आर मटेरियलिस्टिक, दे डोंट हैव दैट मच ऑफ अटैचमेंट टू देयर फैमिलीज, बिकॉज ये हॉस्टल में रहे, या फिर ये इनका ज्यादातर का क्लाइंटेल भी इनका फॉरेन का होता है, या फिर वो थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल पैसे देने वाला होता है, तो राइट ये हैंडल नहीं कर पाते इन लोगों को, समझ रहे हो। ये बोलते कि यार ये फास्ट क्यों गए, ये कहाँ से आ गए आंटिया, इन लोग के वर्ड होते यस हैं सर गॉट आंटी इट वंटिया, आर यू गेटिंग मी, यस या और इवन अबाउट थैंक देयर चिल्ड्रन, इवन अबाउट देयर चिल्ड्रन, क्योंकि सुट्टा मारने वाले होते हैं, ड्रग्स वगैरह लेने वाले होते हैं, या फिर उसमें से विड्रॉल में होते हैं, या फिर ये घर में दारू पीने वाले होते हैं, तो ऑब्वियसली फिर उनके अंदर वो सिम्टम्स आना चालू हो जाते हैं, उसके वो चीजों के चिड़चिड़ करना वगैरह, ये इनके अंदर जो आता ना, ये इनके वो नशे से आता है, नशा जरूरी नहीं कि अल्कोहल का, नशा काम का भी होता है, नशा पैसे का भी होता है,
जैसा प्रेशर का भी होता है, आई गेटिंग यू? तो राइट ये सर, नए राइट सर, वाले सिम्टम्स है, ये बाइटिंग है ना, बाइटिंग है ना, उसमें बाइटिंग कोशन ड्यूरिंग भी है ना उसके अंदर, बाइटिंग कोशन ड्यूरिंग सिंगल रेमेडी है थायरॉइड। ओके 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 सर, थैंक यू। दे गेटिंग मी? तो दे वांट टू टेक दैट प्लेजर ना, इसलिए बाइटिंग कोशन ड्यूरिंग ओनली रेमेडी इज हीरोइनम। ओके एनीबडी एल्स? आई थिंक वी कैन वाइंड अप देयर। ओवर टू यू निशु। सर ये पेशेंट ज्यादातर किस तरह की कंप्लेन लेकर आते हैं सिस्टम में? ज्यादातर देखो ये किसका कंप्लेन लाएंगे आपको, माइग्रेन लाएंगे, थायराइड लाएंगे, गॉल ब्लैडर स्टोन लाएंगे, एसिडिटी लाएंगे, पाइल्स लाएंगे ज्यादातर, या फिर लो बैक एक लाएंगे, या स्पॉन्डिलाइटिस लाएंगे, सर्वाइकल जो कम है, लेकिन ये बाकी ज्यादा चीजों को लाएंगे। ओके थैंक यू सो मच लियाकत फॉर दिस दिस न्यू एस्पेक्ट ऑफ न्यू एज पॉलीक्रेस। आई थिंक इट इज नाउ डेज वी सी सो मेनी केसेस लाइक दिस, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ अस विल बेनिफिट फ्रॉम दिस लेक्चर एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू अनदर सेशन ऑल्सो। थैंक यू सो मच। थैंक नाइस ड्रेस, यू सर, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा रहा। थैंक यू, थैंक यू मैडम, गॉड ब्लेस, बाय बाय। बाय।